नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मणिशंकर गौराई। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं आज जिस विषय के ऊपर मैं बात करूंगा वह सर्दी के दिनों में बहुत ही आम समस्या है, जिसे हम कॉमन कोल्ड या सामान्य सर्दी जुकाम कहते हैं। सामान्य सर्दी नाक और गले का एक वायरल संक्रमण है जो विभिन्न वायरस, ज़्यादातर राइनो वायरस के कारण हो जाता है। औसतन वयस्कों को साल में 3 से 4 बार सर्दी लग जाती है, लेकिन छोटे बच्चों को इससे भी ज़्यादा सर्दी लग सकती है। होम्योपैथिक दवाएं सर्दी के मामलों में अद्भुत उपचार प्रदान करती है। सर्दी के लिए प्राकृतिक होम्योपैथिक उपचार समस्या की जड़ तक जाते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि वायरल संक्रमण शरीर से जड़ से खत्म हो जाए। वे संक्रमण पैदा करने वाले एजेंट से लड़ते हैं और बहती नाक, भरी हुई नाक, छींकने, गले में खराश, खांसी, पोस्ट नेजल ड्रिप सहित सामान्य सर्दी के लक्षणों में उत्कृष्ट राहत देते हैं। एक बार जब आपको सर्दी लग जाती है तो तुरंत मानवीय प्रतिक्रिया किसी भी तरह से जल्द इससे छुटकारा पाने की होती है। हर व्यक्ति के शरीर में खुद ही ठीक होने की प्रक्रिया होती है। होम्योपैथिक दवाएं शरीर की खुद ही ठीक होने की प्रक्रिया को बढ़ावा देती है। वे सर्दी के कारण होने वाले संक्रमण से लड़ने में मदद करती है और सर्दी के मामलों में प्राकृतिक उपचार में मदद करने के लिए इसे शरीर से बाहर निकालती है। ये दवाएं ठीक होने के समय को भी कम करती है और जटिलताओं को रोकती है। सर्दी के इलाज के लिए होम्योपैथिक दवाएं प्राकृतिक पदार्थों से बनाई जाती है। इनमें किसी भी तरह के रसायन या विषाक्त पदार्थ नहीं होते, इसलिए इनका इस्तेमाल पूरी तरह से सुरक्षित है। यह प्राकृतिक रूप से ठीक होने में मदद करते हैं और किसी भी तरह के साइड इफ़ेक्ट नहीं करते। यह दवाएं सभी आयु वर्ग के लोगों के लिए उपयुक्त हैं। होम्योपैथी में तीव्र सर्दी के इलाज और बार बार सर्दी लगने की प्रवृत्ति के इलाज के लिए अलग अलग तरह की दवाएं हैं। तीव्र सर्दी के लिए कुछ दिनों से लेकर 1 हफ्ते तक का समय लेना पड़ता है। दूसरी ओर पुरानी सर्दी के उपचार अवधि में व्यक्तिगत मामलों के आधार पर कुछ महीने शामिल होते हैं। सर्दी जुकाम के लिए शीर्ष 5 होम्योपैथिक उपचार निम्नलिखित हैं। पहला, आर्सेनिक एल्बम जुकाम के इलाज के लिए फ़ायदेमंद है। नाक से पतला पानी जैसा स्राव हो। स्राव के बाद नाक बंद हो जाती है, जिससे नाक में जलन होती है। ज़्यादातर मामलों में छींकें भी आती हैं। ठंडी हवा में ज़्यादा तकलीफ़ होती है। गर्म कमरे में रहने से कुछ राहत मिल सकती है। इसमें कभी कभी कमजोरी भी महसूस हो सकती है। दूसरी दवा है एकोनाइट नेपेलस। ठंडी हवा के संपर्क में आने से होने वाली सर्दी के लिए ये उपयुक्त दवा है। इसके अलावा कुछ लक्षण इस प्रकार हैं, जैसे कि नाक से थोड़ा स्राव आना और नाक बंद होना है। नाक की जड़ में दर्द, सिर दर्द और बुखार है। ये सब अगर लक्षण रहे तो एकोनाइट नेपेलस का प्रयोग करना चाहिए। तीसरी दवा है हेपर सल्फ। भरी हुई नाक के लिए ऐसे मामलों में जहां नाक बंद और अवरोध महसूस होती है, यह दवा स्राव को बढ़ावा देने और शिकायत को कम करने के लिए जानी जाती है। एक बहुत खास लक्षण जो हो सकता है वह है ठंडी हवा में सांस लेना। यह सर्दियों में सर्दी के इलाज की सबसे अच्छी दवा है।
चौथी दवा है बेलाडोना। जब गले में खराश के साथ नाक में भी लक्षण दिखाई देते हैं तब इस दवा का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा इसके और कुछ लक्षण इस प्रकार हैं, जैसे कि नाक से पानी निकलता है, खासकर एक तरफ से, छींकने और नाक में टिक टिक की आवाज़ के साथ के भी लक्षण दिखाई देते हैं। इसके साथ ही गले में खराश, निगलने में दर्द, गले में लालिमा और सूजन होती है। खांसी और सिरदर्द के दौरे भी पड़ सकते हैं। अगर ये सारे लक्षण आपको दिखाई दे तो आप बेलाडोना दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। पांचवी दवा है पल्सटीला। गाढ़े पीले हरे नाक स्राव के लिए यदि आप आम सर्दी के अंतिम चरण में हैं तब नाक से स्राव का रंग पीला हरा और गाढ़ा पतला से गाढ़ा होने लगता है। इसके साथ ही नाक बंद हो सकती है और गंध की कमी हो सकती है। अगर ये सब लक्षण आपको दिखाई दे तो आप पल्सटीला दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको सामान्य सर्दी जुकाम से जुड़ी हुई सारी जानकारी अगर आपको सामान्य सर्दी जुकाम पर दी हुई गई जानकारियाँ अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।